गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू द साइंस क्लास एंड टुडे वी विल डिस्कस द नेक्स्ट टॉपिक फ्रॉम चैप्टर नंबर 6, सेफ्टी एंड फर्स्ट एड. सो यस्टरडे वी डिस्कस्ड अबाउट द सेफ्टी एट होम एंड सेफ्टी ऑन द रोड्स एंड टुडे वी विल डिस्कस सेफ्टी फ्रॉम फायर. सो डोमेस्टिक फायर्स एंड किचन इंजरीज आर द मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल्स ऑफ एक्सीडेंट्स ड्यू टू carelessness. So generally most of the accidents occur in the kitchen or due to domestic fire. Most fires occur while working in the kitchen or while using electric gadgets. To prevent this, following instructions should be followed. The first one is use proper clothes, duster to hold hot pots and pans instead of your own clothes. So whenever we have to hold a hot pan or a hot utensil, we should always use a cotton cloth. And another thing is, we should not use our own clothes that we are wearing. जो कपड़े हम पहने हैं उनका यूज़ करके वो हॉट पैन हमको नहीं पकड़ना है, बिकॉज इट मे कैच फायर एंड इट मे लीड टू एन एक्सीडेंट. Get all electric gadgets checked from time to time. तो हम जो भी electric gadgets use करते हैं उनका एक warranty period होता है ना, कि वो किस तरीके से use किए जा रहे हैं उसके according ही उन पर effect भी पड़ता है. So हमें उन्हें time to time check करवाते रहना चाहिए कि अगर उनमें कोई wiring जो है वो टूट गई है या ख़राब हो गई है तो हम उसे replace करवा सकें, जिससे कि हम electric shock से बच सकें. If a crack is seen in the plastic covering of any wire, get it replaced. So, हमारी जो घर की electric lining होती है या किसी भी gadget की जो wiring है, अगर वो crack हो जाती है बीच से तो उसे तुरंत replace करवाना चाहिए. क्यों? क्योंकि अगर उस पर किसी का हाथ लग जाता है तो direct contact में आता है electricity के और उस person को electric shock लग सकता है. Never keep a kerosene stove on the floor. If it gets knocked over, the oil can get spilled, resulting in a fire. So, we should never use the kerosene stove on the floor. Why? Because if by chance while working it gets knocked over, then the oil will spill out in the kitchen and it may result in fire. If the oil in the pan catches fire, smother the fire by covering the pan. Throw some baking soda on the burning oil. Never throw water. It will splatter the oil and spread the fire. So if the oil in the pan catches fire, you have to smother the fire first of all and then cover the pan immediately, so that the contact between the air and the oil could be disconnected and fire will get off automatically. And the second method that you could apply is, you can use some baking soda and spill it into the burning oil. But this process will take some time because you have to take out baking soda and then you have to spill it. So the better option is that you cover the pan immediately. That will cut off the air supply and stop the fire. And what we don't have to do is, we should never use water when the container or the oil has catch fire. क्यों? क्योंकि तेल जो होता है वो पानी के ऊपर तैरने लगता है, जिससे कि फायर बुझती नहीं है बल्कि और ज़्यादा बढ़ जाती है. The next one is, never wear nylon or other synthetic clothes in the kitchen or while burning crackers during Diwali. Because this catch fire very easily, cotton clothes are safer to wear. तो जो नायलॉन क्लोथ्स होते हैं वो सिंथेटिक मटेरियल से बने होते हैं, इसलिए अगर फायर कैच करते हैं तो हमारी स्किन से चिपक जाते हैं, जिससे कि एक्सीडेंट्स बहुत ही ज़्यादा सिवियर हो सकते हैं, बर्निंग बहुत ज़्यादा सिवियर हो सकती है. तो हमें क्या चाहिए कि जब भी हम कुछ भी वर्क कर रहे हैं रिलेटेड टू फायर, देन वी एट दैट टाइम वी शुड वियर कॉटन क्लोथ, क्योंकि कॉटन एक नेचुरल फाइबर है
एक तो ये इजीली फायर कैच नहीं करता, दूसरा अगर बाय चांस फायर कैच भी कर ले तो ये हमारी स्किन से स्टिक नहीं होता है और इजीली आग बुझ भी जाती है कॉटन पे। सो दैट टाइम वी शुड वेयर कॉटन क्लोथ व्हेन वी आर वर्किंग विथ फायर और डूइंग समथिंग रिलेटेड टू फायर। नेक्स्ट टॉपिक इज प्रिवेंशन फ्रॉम फायर। टू कीप बर्निंग फायर नीड्स एयर। सो वी ऑलरेडी नो दैट फॉर बर्निंग ऑक्सीजन इज नीडेड एंड दिस ऑक्सीजन इज प्रोवाइडेड बाय द एयर अराउंड अस। वन मेथड ऑफ पुटिंग आउट फायर इज टू कट ऑफ द एयर सप्लाई। सो एक सबसे अच्छा मेथड फायर बुझाने का क्या है कि आप एयर सप्लाई ही ख़त्म कर दें, जिससे क्या होगा जब ऑक्सीजन प्रोवाइड नहीं होगी तो अल्टीमेटली फायर भी ऑफ हो जाएगी। थ्रोइंग मड और सैंड ओवर द फायर कट्स ऑफ द एयर सप्लाई बाय कवरिंग द सब्सटेंस ऑन फायर। तो अगर हमारे पास कुछ भी नहीं है तो मिट्टी तो आसपास होती है, तो हम मिट्टी या फिर रेत उस सब्सटेंस के ऊपर डाल दें जिसने कि आग पकड़ रखी है, उससे क्या होगा कि ऑक्सीजन सप्लाई अल्टीमेटली बंद हो जाएगी और फायर बुझ जाएगी। पोरिंग वाटर ओवर द फायर कूल्स डाउन द बर्निंग सब्सटेंस एंड ऑल्सो कट्स ऑफ इट्स एयर सप्लाई। सो अनदर मेथड इज बाय पोरिंग वाटर ओवर द फायर। इससे क्या होगा जो बर्निंग सब्सटेंस है उसका टेम्परेचर लो हो जाएगा और अल्टीमेटली आग बुझ जाएगी। देन द नेक्स्ट वन इज फायर कॉज्ड बाय इलेक्ट्रिसिटी कैन बी पुट ऑफ बाय थ्रोइंग सैंड ओवर इट। देयर आर स्पेशल फायर एक्सटिंग्विशर्स टू पुट ऑफ सच फायर्स। सो व्हेन द फायर is caused due to electricity means when it is caused due to short circuit, so at that time we should not use water because water is a good conductor of electricity or agar hum pani dalenge to usme electricity flow ho sakti hai aur isse jo person wahan pe khada hoga use electric shock lag sakta hai. So what we have to do is either we have to use sand or mud to put off the fire or another thing which we could use is fire extinguishers. So ye fire extinguishers kya hote hain? A fire extinguisher is a simple device used to extinguish the fire. It cuts off the supply of air to the fire. So fire extinguisher ek simple device hota hai, aapne school mein bhi dekha hoga. सो ये क्या करता है, इसके अंदर लिक्विड CO2 का मिक्सचर होता है। अब वो CO2 जब हम आग के ऊपर स्प्रे करते हैं तो इससे क्या होता है वो फायर अपने आप बुझ जाती है। वाटर शुड नेवर बी थ्रोन ओवर अ फायर कॉज्ड बाय इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी कैन फ्लो थ्रू वाटर एंड गिव एन इलेक्ट्रिक शॉक टू द पर्सन हु टचेस इट। जस्ट नाउ आई हैव डिस्कस्ड दिस पॉइंट अर्लियर ऑल्सो कि अगर हम जो इलेक्ट्रिसिटी से फायर लगी है उस पर अगर हम पानी का यूज़ करेंगे तो इससे बिजली और ज़्यादा पानी के साथ फैलेगी और फिर जो भी पर्सन उस पानी के कांटेक्ट में आएगा उसे इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो हमें कभी भी अगर इलेक्ट्रिसिटी की वजह से आग लगी है उस पर पानी का यूज़ नहीं करना चाहिए। नेवर थ्रो वाटर ओवर बर्निंग केरोसिन और पेट्रोल। These are lighter than water and float over the water and will continue burning. So another point, अगर पेट्रोल, ऑयल, डीजल, केरोसिन इन सब की वजह से आग लगी है तब भी हमें पानी का यूज़ नहीं करना है। क्यों? Because all these things they are greasy, बहुत ज़्यादा greasy substances होते हैं और ये पानी से lighter weight के होते हैं तो पानी के ऊपर तैरना शुरू कर देते हैं। क्या होगा, आग बुझेगी नहीं बल्कि ये सब पानी के ऊपर तैरना शुरू कर देंगे और आग वैसे की वैसे ही लगी रहेगी। तो अगर पेट्रोल है, डीजल है, केरोसिन है, ऑयल है, इन सब की वजह से आग लग रही है तो हमें वहाँ पे भी मिट्टी यूज़ करनी है या फिर रेत यूज़ करनी है या फिर हम वहाँ पे भी फायर एक्सटिंग्विशर का यूज़ कर सकते हैं। इन केस द फायर इज सिवियर कॉल फॉर हेल्प, डायल 101 एंड कॉल फॉर द फायर ब्रिगेड। तो अगर आग बहुत ज़्यादा बड़ी लगी है तो उस टाइम पे हमें हेल्प की नीड होती है तो हमें कौन सा नंबर डायल करना है,
इट्स 101। ये फायर ब्रिगेड का नंबर है, हमें तुरंत फायर ब्रिगेड को कॉल करके बुलाना है ताकि वो हमारी हेल्प कर सकें। एंड द लास्ट पॉइंट इज, इफ़ क्लोथ्स कैच फायर रोल ऑन द ग्राउंड, दिस कट्स ऑफ द एयर सप्लाई टू द फायर एंड पुट इट आउट। बाई चांस अगर हमारे कपड़ों में आग लग जाती है, सो एट दैट टाइम वी शुड इमीडिएटली रोल ऑन द ग्राउंड, दिस विल कट्स ऑफ द एयर सप्लाई एंड वी विल बी प्रोटेक्टेड। देन द नेक्स्ट मेथड वी कुड यूज इज, इफ अ ब्लैंकेट और अ रग इज अवेलेबल, ब्लैंकेट मीन्स कंबल या फिर कोई बोरी हो, जूट की बोरी हो, तो उसमें अपने आप को लपेट लेना चाहिए। इससे क्या होगा कि वही सेम थिंग कि एयर सप्लाई कट ऑफ हो जाएगी और हम प्रोटेक्ट हो जाएंगे। एंड कवरिंग अवर सेल्फ विद ब्लैंकेट और अ रग इज़ द मोर सेफर मोर इफेक्टिव मेथड, क्योंकि इससे हम अपने आप को बर्न होने से भी बचा सकते हैं। दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू। हैव अ नाइस डे।